भज गोविंदम भज गोविंदम भज गोविंदम गोविंदम भज मूढ़मते संप्राप्ते सन्निहते काले नहीं नहीं रक्षति डुकुरुंज करने। हे मोह से ग्रसित बुद्धि वाले मानव, गोविंद को भजो, गोविंद का नाम लो, गोविंद से प्रेम करो, क्योंकि मृत्यु के समय व्याकरण के नियम याद रखने से आपकी रक्षा नहीं हो सकती। मूढ़जिहि धनागम तृष्णाम कुरु सद्बुद्धिं वंसि वितृष्णाम यल्लभे निज कर्मोपातम वित्तम तेन विनोदय चिंतम। हे मोहित बुद्धि, धन एकत्र करने के लोभ को त्यागो, अपने मन से इन समस्त कामनाओं का त्याग करो, सत्य के पथ का अनुसरण करो, अपने परिश्रम से जो धन प्राप्त हुआ है उससे ही अपने मन को प्रसन्न रखो। भज गोविंदम भज गोविंदम गोविंदम भज मूढ़मते। तीसरा श्लोक। स्त्री शरीर पर मोहित होकर आसक्त मत हो, अपने मन में निरंतर स्मरण करो कि ये मांस वसा आदि के विकार के अतिरिक्त और कुछ नहीं है। चौथा श्लोक। भज गोविंदम भज गोविंदम गोविंदम भज मूढ़मते। जीवन कमल पत्र पर पड़ी हुई पानी की बूंदों के समान है, अनिश्चित एवं अल्प है, क्षणभंगुर है। यह समझ लो कि समस्त विश्व रोग, अहंकार और दुख में डूबा हुआ है। पांचवा श्लोक। भज गोविंदम भज गोविंदम गोविंदम भज मूढ़मते। जब तक व्यक्ति धनोपार्जन में समर्थ है, तब तक परिवार में सभी उसके प्रति स्नेह प्रदर्शित करते हैं, परंतु आसक्त हो जाने पर उसे सामान्य बातचीत में भी नहीं पूछा जाता है। भज गोविंदम भज गोविंदम गोविंदम भज मूढ़मते। छठा श्लोक। जब तक शरीर में प्राण रहते हैं तब तक ही लोग कुशल पूछते हैं, शरीर से प्राण वायु के निकलते ही पत्नी भी उस शरीर से डरती है। भज गोविंदम भज गोविंदम गोविंदम भज मूढ़मते। सातवां श्लोक। बचपन में खेल में रुचि होती है, युवावस्था में युवती के प्रति आकर्षण होता है, वृद्धावस्था में चिंताओं से घिरे रहते हैं, किंतु प्रभु से कोई प्रेम नहीं करता। भज गोविंदम भज गोविंदम। आठवां श्लोक। कौन तुम्हारी पत्नी है, कौन तुम्हारा पुत्र है? यह संसार अत्यंत विचित्र है। तुम कौन हो, कहाँ से आए हो? बंधु, इस बात पर तो पहले विचार कर लो। भज गोविंदम भज गोविंदम गोविंदम भज मूढ़मते। सत्संगत्वे निसंग संगत्वे निसंग संगत्वे निर्मोहत्वम निश्चल तत्वे जीवन मुक्ति। नौवां श्लोक। सत्संग से वैराग की प्राप्ति होती है, वैराग से विवेक मिलता है, विवेक से स्थिर तत्व ज्ञान मिलता है और तत्व ज्ञान से मोक्ष की प्राप्ति होती है। भज गोविंदम भज गोविंदम। 10वां श्लोक।
आयु के बीत जाने के बाद काम भाव नहीं रहता है, पानी सूख जाने पर तालाब नहीं रहता है, और धन चले जाने पर परिवार नहीं रहता है, और तत्व ज्ञान होने के बाद संसार नहीं रहता। भज गोविंदम भज गोविंदम। 11वां श्लोक। धन, शक्ति और यौवन पर गर्व मत करो, समय क्षण भर में इनको नष्ट कर देता है। इस विश्व को माया से घिरा हुआ जानकर तुम ब्रह्म पद में प्रवेश करो। माँ करु धन जने यौवन गर्वम, हरस्ति निमेषात् कालम सर्वम, मायामय खल अखिलम हित्वा, ब्रह्मपदम त्वं प्रविश विदित्वा। भज गोविंदम भज गोविंदम। 12वां श्लोक। दिन और रात, शाम और सुबह, सर्दी और बसंत बार बार आते रहते हैं। काल की इस क्रीड़ा के साथ जीवन नष्ट होता रहता है, पर इच्छाओं का कभी अंत नहीं होता। भज गोविंदम भज गोविंदम। 13वां श्लोक। तुम्हें पत्नी और धन की इतनी चिंता क्यों है? क्या उनका कोई नियंत्रक नहीं है? तीनों लोकों में केवल सज्जनों का साथ ही इस भवसागर से पार जाने की नौका है। भज गोविंदम भज गोविंदम। 14वां श्लोक। बड़ी जटाएं, केश रहित सिर, बिखरे बाल, कासाय वस्त्र और भांति भांति के वेश, ये सब अपना पेट भरने के लिए धारण किए जाते हैं। अरे मोहित मनुष्य, तुम इसको देखकर भी क्यों नहीं देख पाते हो? भज गोविंदम भज गोविंदम। 15वां श्लोक। अंगम गलितम पलितम मुंडम, दशन विहीनम जतम तुंडम, वृद्धो याति गृहीत्वा दंडम, तदपि न मुंचते सापि पिंडम। क्षीण अंगों, पके हुए बालों, दांतों से रहित मुख और हाथ में दंड लेके चलने वाला वृद्ध भी आस पास से बंधा रहता है। भज गोविंदम भज गोविंदम। 16वां श्लोक। सूर्यास्त के बाद रात्रि में आग जलाकर और घुटनों में सर छिपाकर सर्दी बचाने वाला, हाथ में भिक्षा का अन्न खाने वाला, पेड़ के नीचे रहने वाला भी अपनी इच्छाओं के बंधन को छोड़ नहीं पाता है। भज गोविंदम भज गोविंदम। 17वां श्लोक। किसी भी धर्म के अनुसार ज्ञान रहित रहकर गंगा सागर जाने से, व्रत रखने से और दान देने से 100 जन्मों में भी मुक्ति नहीं प्राप्त हो सकती है। भज गोविंदम भज गोविंदम। 18वां श्लोक। देव मंदिर या पेड़ के नीचे निवास, पृथ्वी जैसी सैया, अकेले ही रहने वाले, सभी संग्रहों और सुखों का त्याग करने वाले वैराग से किसको आनंद की प्राप्ति नहीं होगी। भज गोविंदम भज गोविंदम। 19वां श्लोक। योग रतो वा भोग रतो वा, संग रतो वा संग विहीना, यस्य ब्रह्मणि रमते चित्तम, नंदति नंदति नंद्यत्येव। कोई योग में लगा हो या भोग में, संग में आसक्त हो या निसंग हो, पर जिसका मन ब्रह्म में लगा है वो ही आनंद करता है, वो ही आनंद करता है। भज गोविंदम भज गोविंदम। 20वां श्लोक। भगवत गीता किंचित दीता, गंगा जलव कनिका पीता,
सकुदर्पी येन मुरारिसं चर्चा क्रियते तस्य यमनेन चर्चा। जिन्होंने भगवत गीता का थोड़ा सा भी अध्ययन किया है, भक्ति रूपी गंगा जल का कण भर भी पिया है, भगवान कृष्ण की एक बार भी समुचित प्रकार से पूजा की है, यम के द्वारा उनकी चर्चा नहीं की जाती है। भज गोविंदम भज गोविंदम। 21वां श्लोक। पुनरपि जननम पुनरपि मरणम पुनरपि जननी जठरे शयनम इह संसारे बहुदुस्तारे कृपया पारे पाहि मुरारे। बार बार जन्म, बार बार मृत्यु, बार बार माँ के गर्भ में शयन, इस संसार से पार जाना बहुत कठिन है। हे कृष्ण, कृपा करके मेरी इससे रक्षा करो। भज गोविंदम भज गोविंदम। 22वां श्लोक। रथ के नीचे आने से फटे हुए कपड़े पहनने वाले, पुण्य और पाप से रहित पथ पर चलने वाले, योग में अपने चित्त को लगाने वाले योगी बालक के समान आनंद में रहते हैं। भज गोविंदम भज गोविंदम। 23वां श्लोक। तुम कौन हो, मैं कौन हूँ, कहाँ से आया हूँ, मेरी माँ कौन है, मेरे पिता कौन है, सब प्रकार से इस विश्व को आसार समझकर इसको एक स्वप्न के समान त्याग दो। भज गोविंदम भज गोविंदम। 24वां श्लोक। तुम में, मुझ में और अन्यंत्र भी सर्वव्यापक विष्णु ही है। तुम व्यर्थ ही क्रोध करते हो। यदि तुम शाश्वत विष्णु पद को प्राप्त करना चाहते हो तो सर्वत्र समान चित्त वाले हो जाओ। भज गोविंदम भज गोविंदम। 25वां श्लोक। शत्रु, मित्र, पुत्र, बंधु बांधवों से प्रेम और द्वेष मत करो। सब में अपने आप को ही देखो। इस प्रकार सदैव ही सर्वत्र ही भेद रूपी अज्ञान को त्याग दो। भज गोविंदम भज गोविंदम। 26वां श्लोक। काम, क्रोध, लोभ, मोह को छोड़कर स्वयं में स्थित होकर विचार करो, मैं कौन हूँ। जो आत्मज्ञान से रहित मोहित व्यक्ति हैं, वो बार बार छिपे हुए इस संसार रूपी नरक में पड़ते हैं। भज गोविंदम भज गोविंदम। ज्ञेयं गीता नाम सहस्त्रम ध्येयं श्रीपतिरूपजसस्रं नेयं सज्जन संगचित्तं देयं दीनजनाय च वित्तम्। भगवान विष्णु के सहस्त्र नामों को गाते हुए उनके सुंदर रूप का अनवरत ध्यान करो। सज्जनों के संग में अपने मन को लगाओ और गरीबों की अपने धन से सेवा करो। भज गोविंदम भज गोविंदम। 28वां श्लोक। सुख के लिए लोग आनंद भोग करते हैं, जिसके बाद शरीर में रोग हो जाते हैं। यद्यपि इस पृथ्वी पर सबका मरण सुनिश्चित है, फिर भी लोग पाप में आचरण को नहीं छोड़ते हैं। भज गोविंदम भज गोविंदम। 29वां श्लोक। धन और कल्याणकारी है और इसमें जरा सा भी सुख नहीं मिल सकता है, ऐसा विचार प्रतिदिन करना चाहिए। धनवान व्यक्ति तो अपने पुत्रों से भी डरते हैं, ऐसा सबको पता है। भज गोविंदम भज गोविंदम। प्राणायाम, उचित आहार, नित्य इस संसार की अनित्यता का विवेक पूर्वक विचार करो। प्रेम से प्रभु नाम का जाप करते हुए समाधि में ध्यान दो, बहुत ध्यान दो। भज गोविंदम भज गोविंदम। गुरु के चरण कमलों का ही आश्रय मानने वाले भक्त बनकर सदैव के लिए इन संसार में आवागमन से मुक्त हो जाओ। इस प्रकार मन एवं इंद्रियों का निग्रह करके अपने हृदय में विराजमान प्रभु के दर्शन करो।
भज गोविंदम भज गोविंदम गोविंदम भज मूढ़मते। गोविंद को भजो, गोविंद का नाम लो, गोविंद से प्रेम करो, क्योंकि भगवान के जप के अतिरिक्त इस भवसागर से पार जाने का अन्य कोई मार्ग नहीं है। भज गोविंदम भज गोविंदम।